भाई ये कचौड़ी दुकान बहुत चलाता है। इसी जगह लगी भी है कचौड़ी की दुकान। कचौड़ी हाँ भाई तो अब हजरतगंज को मेट्रो स्टेशन ना कर बैठा। मोनो मीटर के लिए किसके पास चले? मीटर के लिए मीटर हटवाना है ना। हाँ मिस्त्री के पास चलो। कोई जाने वाला है तुम आपको? या नहीं जाने वाला। लाइट नहीं रखना है। नहीं इसी जगह एलईडी रखना है। हाँ एलईडी एलईडी दुकान बताओ, कोई दुकान से सामान लेके जाओ तो दुकान जाने वाली है। क्या लेना है? पहले एलईडी पता करिए कि बैटरी है गाड़ी? बैटरी है। काम है क्या? बैटरी है। हाँ भाई सामान लेने आए। अंदर चलो वहीं से। बस शूट हो रही है। देखते कि मेला हमारी कर पाता है। चिकड़ बैठा।
हाँ मनु सुना गाड़ी अंदर ले चली जाएगी खड़े जल्दी खड़ी कहाँ